चर्चारे किलर कप सिरप सेवन पर आफ्रिकीय देश गाम्बिया 60 रु अधिक शिशुंकर मृत्यु घटना सारा विश्व में हईचई सृष्टि करथिबा बेले भारत में तैयारी ए 4टी कप सिरप एथिपाई दायी बोली सतर्क करिछि विश्व स्वास्थ्य संगठन बा WHO। एणे केंद्र सरकार भी यह घटना को गुरुतर सह नहीं सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन पक्षर तुरंत घटनार तदंत निर्देश दिया जाइछि। हरियाणार कप सिरप निर्माता कंपानी को जाई स्वास्थ्य विभाग तदंत आरंभ करने सहित 4टी कप सिरप समान ब्याचर नमूना संग्रह करी परीक्षा पाई चंडीगढ़ लैबोरेटरी को पठा जाइछि। भारतीय कप सिरप को नहीं सारा विश्व में चांचल्य। कप सिरप सेवन करी चलीगला 66 शिशुं जीवन। WHO सतर्क करने पर स्कानर रे 4 कप सिरप ब्रांड ये सही 4टी कप सिरप प्रोमेथाजाइन ओराल सॉल्यूशन, कफेक्समालिन बेबी कप सिरप, मैकअप बेबी एवं मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप। आकर्षणीय पैकेजिंग रही कुनी पिलार फोटो लिखा जाइछि एहा थंडा काश कफ आदि उपशम दिए हेले रोग भल करने बदल में जीवन नहीं जाइछि एही घातक कप सिरप। काश कफ भल हेबा आशारे एहाकु सेवन करी प्राण हराइछंती 66 जन शिशु। एही कप सिरप भारतीय कंपनी रे तैयारी होइथिबा बेले बिक्री होउथिला अफ्रीकीय देश गाम्बिया रे आउ सेठारे एहाकु सेवन करी 66 शिशुंक जीवन जीवा परे भारत समेत सबु देश को सतर्क कराइछि विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO एने ड्रग्स कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया DCGI को जणाइबा परे केंद्र सरकार मध्य एहाकु गुरुतर सह नैछन्ते। भारतीय औषध नियामक संस्था CDSCO घटनार तदंत निर्देश देथिबा बेले स्कानर को आसीछि संपृक्त 4टी जाक ब्रांड कप सिरप निर्माता मेडेन फार्मास्यूटिकल। हरियाणा सोनीपत रे थिबा एही फार्मास्यूटिकल कंपनी मेडेन रे स्वास्थ्य अधिकारी पहुंची तनाघना आरंभ करिथिबा सूचना मिलिछि। WHO has today issued a medical product alert for 4 contaminated medicines identified in the Gambia that have been potentially linked with acute kidney injuries and 66 deaths among children. The 4 medicines are cough and cold syrups produced by Maiden Pharmaceuticals Limited in India. WHO is conducting further investigation with the company and regulatory authorities in India. कप सिरप रे जो अच्छी एथिलीन ग्लाइकल और डाईएथिलीन ग्लाइकल माने एथिलीन ग्लाइकल रो आ गोटे मॉलिक्यूल होची डाईएथिलीन ग्लाइकल सेही दीटा तर माने कम परिमाण रे हेले पेट दर्द होची झाड़ा होची बांती होची किंतु जदी सेटा बेसी परिमाण रे हला ताले सेटा किडनी को भी इफेक्ट करची आ हार्ट फेलियर कर दोची डिसएरिथमिया बोली हमर कोआ जे मेडिकल टर्म रे डिसएरिथमिया करी की हार्ट फेलियर करची सेटा बेसी टॉक्सिसिटी हेले तो सही थ्रू सेटा टॉक्सिसिटी है डेथ हो जाउची। तेबे काहे की घातक साजिला औषध एथिरे मिसिथिला क्यों विषाक्त उपादान प्राथमिक तदंतरु एही 4टी जाक ब्रांड कप सिरप रे 2टी क्षतिकारक उपादान मात्राधिक मिसिथिबा कोहा जाउची। सेही 2टी उपादान हेला डाईएथिलीन ग्लाइकल एवं एथिलीन ग्लाइकल। एगुड़िकर मात्राधिक सेवन मनीष पई अत्यंत विषाक्त और घातक मध्य। एहा द्वारा पेटरे जंत्रणा बांती पतला झड़ा परिस्रारे समस्या मुंडबिंधा मानसिक समस्या एवं गुरुतर किडनी समस्या मध्य देखा दे पारे। एथि जोगु बहु समय रे रोगीर मृत्यु मध्य होइथाय बोली सूचना मिलिछि। गाम्बिया शिशु मृत्यु पछरे भी एही उपादानर भूमिका थिबा आशंका करा जाउछि। CDSCO रो प्राथमिक अनुसंधान जनापड़ी जे मेड इन फार्मा को कप सिरप उत्पादन और रप्तानी पाई राज्य औषध नियामक बा स्टेट ड्रग कंट्रोलर पक्षर लाइसेंस दिया जाइथिला। एने केंद्र सरकार पक्षर सूचना दिया जाइछि। अन्यपटे यह कप सिरप जोगु पिलांक मृत्यु घटिला बोली जो दाबी करा जाउछि से संपर्कित रिपोर्ट पठाइबाकू CDSCO WHO को कहिछि। WHO कप सिरप 23टी नमूना संग्रह करथिला सेथिरु 4टी रे डाई एथिलीन ग्लाइकोल एवं एथिलीन ग्लाइकोल थिबा जणा पड़िथिला। 3-4 मास तलर घटना गत जुलाई शेष आड़कू पश्चिम आफ्रिकार एक क्षुद्र देश गाम्बिया रे चहल पड़िथिला। दीर्घ वर्ष धरी ମ୍ୟାଲେରିଆ और मिଳିमिଳା सह जुझुथिबा एही देश रे हठात प्राण हराइले बहु संख्यक शिशु।
विशेषतः 5 वर्षरू कम बयसर शिशुंक ठारे किडनी समस्या देखादेला एवं सेथिरे प्राय 28 जन शिशुंक जीवन चलीगला। एभली शिशु मड़क पछर कारण हुए तो पिलांकु दिया जाउथिबा पारासिटामोल सिरप होई थाई पारे बोली आशंका करी तुरंत एही औषध देवा बंद करिबाकू हॉस्पिटल गुडी को निर्देश देला गाम्बियार स्वास्थ्य विभाग। हेले एथिरु सुफल मिलिबा तो दूरर कथा शिशु मृत्यु अटकिबार ना नेलानी। एभली अघटनर कारण कप सिरप बोली जଣା पड़िबा बेलकू शिशु मृत्यु संख्या पहुंची सारिथिला 66 रे। घातक कप सिरप गुड़िक भारतरू तैयारी बोली जଣା पड़िबा परे आम देशर औषधर मान परीक्षण और अनुमोदन प्रक्रिया उपरे भी प्रश्न उठिछि। तेणे एही चारिटी ब्रांड कप सिरप सेवन और बिक्री तुरंत बंद करने को सबु देश को सतर्क कर WHO। एही कप सिरप केवल गाम्बिया रे ही सीमित थिला ना गाम्बियारू अन्य कौनसी देश को पठा जाइछि ताहा स्पष्ट होई नाही। जदि एपरि होइथिबो तेबे सारा विश्व में विपद देखा दे पारे बोली WHO आशंका प्रकट करिछि। अन्यपटे एने संपृक्त कंपनी पक्षरु कौनसी प्रतिक्रिया मिली पारि नाही। The contaminated products have so far only been detected in the Gambia. They may have been distributed to other countries. WHO recommends all countries detect and remove these products from circulation to prevent further harm to patients. आमर तो प्राय गुड़ाए कप सिरप रे सेटा मु जहाँ जानी किछटा नाही सेटा जो थरे थिबो सेटा खाइबा कथा नो सेटा देखियो पड़ियो। एथिलीन ग्लाइकोल आउ डाइएथिलीन ग्लाइकोल जो थरे रहउची सेटा तो खाइबा कथा नो। तो आमे जेति की एबे प्रेस्क्राइब करछु मु जहाँ माने मोर ये अछि सेतरे तो को थरे नाही सेटा को फॉर्मुलेशन रे अछि सेटा देखियो पड़ियो। केवल गाम्बिया नुहे पूर्वर भारत में भी कप सिरप सेवन करी जाइछि शिशुंक जीवन। 2020 रे कप सिरप पी जम्मू और कश्मीर 17 शिशुंक मृत्यु होइथिबा अभियोग आसीथिला। 2021 रे भी कप सिरप सेवन पर नवा दिल्ली रे 3 शिशुंक मृत्यु होइथिबा अभियोग उठिथिला। सेही कप सिरप रे भी थिला घातक डायथिलीन ग्लाइकल। ब्यूरो रिपोर्ट OTV।